करते हैं। ये पार्ट दूसरा स्टार्ट होता है, यहाँ से दूसरा स्मार्ट सिटी स्टार्ट होता है, यहाँ से देख सकते हैं। अब हम चलते हैं, इसका अंदर का व्यू दिखाते हैं किस तरह से है। ये देख सकते हैं व्यू। हमारे साथी देखिए आगे निकल रहा। हेलो गाय, देखो तो इधर भी देखो। हाँ, ये देखिए, यहाँ पर भी अब पब्लिक हैरान ना हो जाए तो सरकार ने इस तरह की सुविधा दिलाए हैं। लद्दी नहीं इस पर कि ये आराम से ठहरी रहो तो भी पहुँचा देगा, चलता रहेगा तो भी पहुँचा देगा। ये बुजुर्ग के लिए बनाए गए हैं, पर यहाँ पर तो सब इस्तेमाल कर रहे हैं, बुजुर्ग हो बड़े हो। बस हम आराम से ठहरे हैं यार। पंखा के साथ है ताकि गर्मी किसी का पब्लिक ना लगे। ये हम यहाँ तक सफ़र तय कर चुके हैं। ये देखिए, ऐसा 5-6 जगह बनाया गया। हम इसको सफ़र करने में देखते हैं। अब नेक्स्ट अब चलते हैं। देखिए, यहाँ पे बोला गया है थूकने या कुछ करने पे आपको जुर्माना लग सकता है। यहाँ साइड में डस्टबिन दे दिया है, आप इस पर डस्टबिन का यूज़ कर सकते हैं। ये तो सिंपल था। अब ये आगे सीढ़ी, और हम नीचे उतरेंगे, इसलिए सीढ़ी और इस्तेमाल करेंगे। भाई चल रहे भाई, हमें तो डर लगता है। तू आगे चल, हम पीछे से आते हैं। अब हम नीचे उतर के ये अब चल दिए हैं। ये हमारा भाई लगता थक गया है बेचारा। न्यू स्मार्ट सिटी के नाम से जाना जाता है। वेव मल्टीपल लेवल पार्किंग, लिफ्ट की भी सुविधा है, पर अभी उपलब्ध नहीं, और इस पर अभी काम जारी है और बेहतर बनाने के लिए। ये हम डायरेक्ट निकलेंगे बस स्टेशन पे, स्टेशन से डायरेक्ट बस स्टेशन। ये जो गलियारा बनाया गया है अंदर वो बस को कनेक्ट करता है और बस स्टेशन को फिर आ गया है। हम इसी को इस्तेमाल करते हुए जाएंगे। देख सकते पीछे का पार्किंग भी देखो। यहाँ भाई सब नया एक बार आता है सब। ये तो भाई बहुत लंबा है, हमको ठरी लगता, पैर घूम जाएगा, लगता है हमको चलना पड़ेगा, नहीं तो इतना स्लो है। चलिए अब चलते हैं। अब पार कर गए भाई। वाह, कितना बढ़िया एसी चल रहा था। स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। स्मार्ट सिटी पटना का अंडरग्राउंड रास्ता। हमारा पार्टनर कहाँ गया? चलिए फिर आ गया है।
हम इसी का यूज करते जाएंगे। ये हमारा भाई लगता सोएगा, इस पर क्या करेगा। प्लान तो वही था पर कैंसिल हो गया ज़्यादा भीड़ होने के कारण। अब हम बस स्टेशन पे आ गए हैं, करीब लगता है बुलले तुलते। ये व्यू देख सकते, पीछे का व्यू किस तरह से दिखता है। नया नया भाई बना है, वीडियो बनाने का तो बनता है। अब हम देख सकते हैं फिर आ गया एक सीढ़ी पे, हम इस पे चढ़ते हैं। हाँ, ये यहाँ का सीन दिखाते हैं, ऊपर का सीन किस तरह से बनाया गया है। देखो मल्टी मॉडल हाउस किस तरह से दिखता है। ये हमारे एक बंदा ऊपर चला गया है। अब ये देखो काफ़ी ऊपर जा रहे हैं भाई, पहाड़ से कम नहीं चढ़ रहे हैं ऊपर, इतना अंदर बनाया गया। यहाँ से दिखाते व्यू, हम कितना ऊपर से सफ़र कर रहे थे। ये देखो भाई, ये हमारे बंदा को देख लो भाई, इसको मन नहीं भर रहा भाई, ये तो सफ़र करना चल रहा। ये अब हम डायरेक्ट निकल गए हैं पटना जंक्शन। पटना जंक्शन पे डायरेक्ट निकले हैं। इमामीर मंडी, ये पार्किंग।